हेलो एंड गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आपका BR46 ब्लॉग में। और ये देखिए, आज के दिन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ रॉयल इनफील्ड की हंटर 350, जो कि काफ़ी पॉपुलर बाइक है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम भी बहुत सारा है। अब जो ऑनर है उनको थोड़ा सा हम बुलाते हैं, उनको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ा वो बताएंगे। आइए सर, बताइए क्या क्या प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ा है। हेलो आप सर, कैसे हैं आप? हम बिल्कुल ठीक है, आप बताइए आप कैसे हैं। इसमें तो सर बताइए, इसमें सबसे ज़्यादा आप किस चीज़ को लेकर के परेशान हैं। इंजन का जो एक नॉइस है वो टाइमिंग चेन का, टाइमिंग चेन नहीं सर, टैपिट वो का एक जो नॉइज। टाइपिड का, जैसे हम लोग के देवघर के जो सर्विस सेंटर वाले वो हम लोग को बोलते हैं टाइमिंग का आवाज़ है। उसके चक्कर में हम लोग बहुत ज़्यादा ही परेशान हो चुके थे, लेकिन लास्ट में हम लोग खुद से ही करके अभी सॉल्व कर लिए। सॉल्व कर लेकिन लिए। अभी भी आवाज़ है, ऐसा हाँ, नहीं कि जो कंपनी रिकमेंड करती है टैपिट इसका सेटिंग का। आप लोग को थोड़ा सा आवाज़ सुना देते हैं इस गाड़ी का। एक बार न्यूट्रल हो जाए। कंपनी रिकमेंड करती है इसका इनलेट जो होता है, इनलेट साइड का 0.8 mm। और देखिए अभी भी इससे आवाज़ आता ही है। अब रॉयल इनफील्ड के इंजन से इतना स्मूथनेस का तो एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते हम लोग, क्योंकि ये तो सभी लोग जानते हैं कि रॉयल इनफील्ड की इंजन उतनी ज़्यादा स्मूथ नहीं होती है। बट जैसा कि आप देख सकते हैं, अभी हम लोग आए हुए हैं, व्यू काफ़ी अच्छा आ रहा है, काफ़ी मज़ा आ रहा है। और सर थोड़ा सा आइए, इधर आइए ना। अभी तक कितने किलोमीटर आपने चला लिया है। मैं वही 6,500 किलोमीटर इसको चला चुका हूँ। 6500 किलोमीटर आपने चला लिया इसको। यस सर। तब तो काफ़ी आपको इसका एक्सपीरियंस हो गया होगा। राइड करने में मज़ा आता है। मज़ा तो बहुत आता है। क्योंकि इस गाड़ी में ये है कि इंजन रेट्रो जरूर है, बट नेचर जो है इसका वो काफ़ी स्पोर्ट्स बाइक का नेचर है। आगे देख सकते हैं, इतना मज़ा आगे का जो टायर है वो भी 110 सेक्शन का है, पीछे का टायर भी 140 सेक्शन का है। काफ़ी मोटा टायर है इसमें, जो कि इसको अलग बनाती है दूसरी सारी बाइकों से। एवरेज क्या दे देती होगी सर आपको ये बाइक। एवरेज वही 30-35 के अंदर ही रहती है। हाँ, तो 350 cc से और भी आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा तो एवरेज नहीं देगी। और भी सर कोई दिक्कत परेशानी, जैसे आपको अपने घर के किसी सदस्य को बैठाने में कोई दिक्कत हो या कुछ भी मेरे सर। पापा इस गाड़ी से संतुष्ट नहीं है। उनके वो बोलते हैं कि हाथ में दर्द देता है। वो बोलते हैं मेरे लिए क्लासिक ही ठीक है। हाँ, क्लासिक तो ठीक है, लेकिन हम लोग को तो यही पसंद है, क्योंकि इस बाइक में जो नेचर है इसका प्योर स्पोर्ट्स बाइक का नेचर है। अगर किसी को स्पोर्ट्स बाइक लेना है लेकिन घर वाले राजी नहीं हो रहे हैं, तो इस बाइक को आप ले सकते हैं। लीन करने में काफ़ी मज़ा आता है, क्योंकि हम लोगों ने इस बाइक को काफ़ी चलाया है। बटिया जंगल में काफ़ी घुमावदार रास्ता है वो, उसमें चलाया, काफ़ी मज़ा आया है। तो प्रॉब्लम तो गाड़ी में आते रहती है। सर्विस सेंटर थोड़े से इसके क्या, आज तक जितने भी कंपनी में विजिट किया सबके सर्विस सेंटर वैसे ही हैं। बट क्या ही कर सकते हैं, इनफील्ड एक इमोशन है हमारा, तो लेना तो इनफील्ड ही होता है। मैं खुद अभी क्लासिक 350 ऑन किया हूँ रिबॉर्न, तो देखिए उसका क्या रहता है, क्या रिजल्ट रहता है। सर्विसिंग के लिए तो उसको भी लेके गए थे, अब उसका तो जो एक्सपीरियंस हुआ वो क्या ही बताएं। तो टैपिट का आवाज़ का प्रॉब्लम है इसमें, और सॉल्यूशन भी इसका आपका भाई ज़रूर देगा आपको। बस इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि हमको मोटिवेशन मिले। तो फिर टैपिट नॉइज़ को कैसे सॉल्व करना है उसका सॉल्यूशन मैं आप लोगों को ज़रूर दे दूँगा। चलिए, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।